चेक करते हैं जी इसका कटलाटा मीटर देख रहे हैं आप। ये बिल्कुल बंद है, चौक है, इसकी वजह से भी गाड़ी बहुत ज़्यादा नॉकिंग करती है, गाड़ी पिक लेती नहीं है। और ये देखें आप इसका एयर इनटेक बिल्कुल कार्बन से भरा हुआ है। इसके अंदर बहुत ज़्यादा कार्बन है, मैं आपको दिखाता हूँ। मैं ये आप देखें, बहुत कार्बन है इसके अंदर। और EGR लाइन भी इसकी बंद है। फ्यूल इंजेक्टर इसके अल्ट्रासोनिक हो रहे हैं। और ये है इसके फ्यूल इंजेक्टर जो हमने खोले हैं। और सीरें भी इसकी ख़राब है बहुत ज़्यादा। और ये कोयल है कि इसकी शार्ट है, क्रैक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों। आज की जो वीडियो है टोयोटा प्रिया 2014 मॉडल है। इस गाड़ी के अंदर बहुत ज़्यादा नॉकिंग है और गाड़ी गड़बड़ करती है। और गाड़ी की पिक भी अच्छी नहीं है और फ्यूल एरो भी गाड़ी की डाउन हो रही है। इस गाड़ी का मुकम्मल चेकअप करेंगे और इसकी नॉकिंग और जो गड़गड़ाहट है ख़त्म करेंगे और गाड़ी को पहले से बेहतर करेंगे, बिल्कुल ज़ीरो इसको करेंगे इंशाल्लाह। तो देखें वीडियो देने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको और अच्छी वीडियो मिलती रहे। तो देखें वीडियो शुरू करते हैं गाड़ी का काम। तो जब भी गाड़ी नॉकिंग करे तो आपको चाहिए कि आप स्पार्क प्लग चेक कर लें, गाड़ी का स्पार्क चेक कर लें, तो इग्निशन कोयल चेक कर लें। ये जो गाड़ी है, आम गाड़ियाँ मिसिंग करती हैं तो वो थरथराता है इंजन और सलेंसर से आवाज़ आती है। ये मिस फायरिंग करेंगी तो गड़गड़ाहट आएगी, जैसे पता नहीं कुछ चीज़ टूट गई है। ये आप देख रहे हैं एक कोयल इसकी का जो बूट है वो क्रैक है। और आगे चलते हैं, थर्ड बॉडी देख रहे हैं बिल्कुल बंद है। तो गाड़ी का काम कभी हुआ ही नहीं, 1 लाख से पता नहीं कितने लाख किलोमीटर चल गई है मगर कभी कोई इसका काम हुआ नहीं है। तो आज हम इसका फुल ट्यूनिंग के लिए आई है हमारे पास, फुल चेकअप के लिए। तो स्पार्क प्लग हमने खोले हैं, तो ये स्पार्क प्लग पहले चेंज हुए हैं, गंदे हैं मगर हैं ठीक। और डले हुए भी ओरिजिनल है, SC20HR11 डले हुए हैं इसके अंदर। 14 मिलीमीटर शायद है इनका। ये बिगल ओके हैं, ये साफ़ करके हम इनको वापस लगा देंगे। इनमें फॉल्ट नहीं, अभी हमें एक फॉल्ट मिला है, जो इसके इनटेक के अंदर ऑयल भरा हुआ था। और एक जो है इसका जो क्या कहते हैं इंजन कोयल जो है, एक वो क्रैक है। ये देख रहे हैं, ये जो है ये क्रैक है, इसका बूट चेंज करेंगे। और स्पार्क प्लग हमने साफ़ कर दिए, देख रहे हैं बिल्कुल साफ़ हो गए हैं। अब मशीन में हम टेस्ट कर लेते हैं। मशीन पे लाजमी स्पार्क प्लग टेस्ट किया करें, चाहे वो ब्रांड न्यू क्यों ना हो। कुछ दिन पहले हमारे पास एक गाड़ी आई थी D800 मूव। अगर वो वीडियो देख रहे हैं तो वो आपको कमेंट्स में लाजमी बताएंगे कि वो ब्रांड न्यू स्पार्क प्लग NGK के लेके आए थे। हमने वो लगाए, गाड़ी स्टार्ट ही नहीं हुई कि वो ख़राब थे। फिर हमने चेंज किए और पुराने लगाए अल्हम्दुलिल्लाह, फिर गाड़ी हुई स्टार्ट। तो हमने चेक कर लिया मशीन के ऊपर स्पार्क प्लग बिल्कुल ओके हैं, इनके हम फिट कर लेंगे। और सुजुकी स्विफ्ट की भी फुल ट्यूनिंग हो रही है। और स्पार्क प्लग लगाते हैं और टाइट करते हैं। अब आप देखें इसके फ्यूल इंजेक्टर, ये देखिए आप, इसकी सीलें भी ख़राब हैं, इंजेक्टर भी कार्बन से भरे हुए हैं और बिल्कुल बंद हुए हुए हैं। आप देख रहे हैं ये इनकी बहुत बुरी हालत है। इनको भी साफ़ करेंगे। आप देखें ना, जब गाड़ी नॉकिंग कर रही हो तो आपने स्टेप बाय स्टेप एक एक चीज़ चेक करनी है। कहीं से एयर लीक ना हो, कहीं से फ्यूल कम ना आ रहा हो, फ्यूल का प्रेशर भी ठीक हो, एयर भी ठीक हो, स्पार्क भी ठीक हो, एग्जॉस्ट भी ठीक हो, और कहीं से इग्निशन कोयल शॉर्ट भी ना हो, ताकि नॉकिंग का मसला हल हो। ये जो गाड़ियाँ होती हैं हाइब्रिड, ये नॉकिंग करती हैं जब गाड़ी इंजन पे आती है तब। बैटरी पे तो ये कोई नॉकिंग नहीं करती। इनको कर लेते हैं, अल्ट्रासाउंड कर लेते हैं। और जो इसके सुजुकी स्विफ्ट के हैं, ये भी अल्ट्रासोनिक हो रहे हैं साथ, फ्यूल इंजेक्टर। और ये देखिए आप इसकी EGR लाइन, ये कितनी ब्लॉक हुई हुई है, बहुत ज़्यादा ब्लॉक हुई हुई है। इसको अच्छी तरीके से साफ़ करेंगे। देख रहे हैं आप इन टेबल साइड बहुत ज़्यादा कार्बन है यार, इतना कार्बन है। अब ये कार्बन जब तक साफ़ नहीं होगा, आप 10 दफ़ा प्लग चेंज कर लें, 10 दफ़ा V पावर इसमें डाल, देखिए आप देख रहे हैं कितना कार्बन निकल रहा है। आप पूरा टैंक V पावर का डलवा लें, फ्यूल जो होता है I10 वो डलवा लें, मगर गाड़ी वहीं की वहीं रहेगी। देखिए गाड़ी की हालत इतनी बुरी है। आप ये देखिए इसका फ्यूल पंप, ये खोल लिया हम लोगों ने, इसको टेस्ट करते हैं इसकी क्या पोजीशन है। इसको चेक करना बहुत ज़रूरी होता है। हम लोग जब स्पार्क प्लग देखते हैं बहुत गंदे हुए हैं
तो हम लोग लाजमी फ्यूल पम्प चेक करते हैं। एक तो फ्यूल पम्प के साथ जुगाड़ हुए होते हैं, बहुत आती है मेरे पास गाड़ियाँ, ऊपर क्लिप लगे होते हैं, चाइना की मोटर लगी होती हैं, स्टेनर लगे होते हैं, और बहुत ज़्यादा मेरे पास गाड़ियाँ आती हैं। अभी कुछ देर पहले टोयोटा करोला आई है वर्कशॉप में, वो उनके साथ फैमिली थी और गाड़ी रेस पकड़नी रही थी। चेक किया तो फ़िल्टर ही बंद हुआ हुआ है और फ्यूल पम्प मोटर जो है वो चाइना की लगी हुई है। तो ये जो होती हैं वक्त तो काम करती हैं, चाइना चीज़ें बाद में तंग करती हैं। हमेशा ओरिजिनल चीज़ आने ताकि गाड़ी की लाइफ लॉन्ग लाइफ हो गाड़ी की, ताकि रास्ते में आपको परेशानी न बने। अब आप देखें इसका जो फ्यूल पंप का फ़िल्टर इसकी क्या पोजीशन है, ये आप देखें इसके अंदर अच्छा खासा जो है वो कार्बन मैं आपको दिखाऊंगा अभी, अच्छा खासा इसके अंदर कार्बन है। दिन में हम लोग कम से कम 4-5 तो फ्यूल पंप खोलते होंगे, ज़्यादातर तो साफ़ हो जाते हैं। जो जुगाड़ वाले होते हैं वो हम फिर चेंज ही करते हैं, तो जुगाड़ वाले फ्यूल पंप पे तंग करते हैं ना, देख रहे हैं कितना कार्बन है। मगर ये फ्यूल पंप फ़िल्टर जो है साफ़ हो जाएगा, फ्यूल फ़िल्टर जो है साफ़ हो जाएगा अल्हम्दुलिल्लाह। और ये इसके फ्यूल इंजेक्टर जो हैं ये हो रहे हैं चेक उसके सुजुकी स्विफ्ट की, और वो पड़े हुए हैं टोयोटा करोला के, और हमने लगाने हैं टोयोटा करोला सॉरी टोयोटा प्रियस के, ये हमने लगा दिए हैं। तो पहले प्रेशर रुक रुक के आया, अब सही आना शुरू हो गया है। अब ये बिल्कुल खुल गए हैं, बिल्कुल ओके हो गए हैं। मशीन पे टेस्ट करके लगाने का मज़ा अपना ही है, लगा देते हैं उसके बाद हम गाड़ी को एंजॉय करते हैं। हमें ना कोयल के स्पार्क का मसला आता है, ना हमें मसला आता है प्लग का, ना हमें मसला आता है इंजेक्टर का, ना हमें आता है फ्यूल प्रेशर का, क्योंकि सब चीज़ें हमने बाहर चेक की होती हैं और हम लगा देते हैं। जब देख रहे हैं माशाल्लाह चारों चारों लेवल बिल्कुल बराबर है, बिल्कुल ओके है, फ्यूल इंजेक्टर बिल्कुल ओके है। ये माशाल्लाह बिल्कुल ओके, स्प्रे भी ओके माशाल्लाह। जो ये इसका फ्यूल फिल्टर हो गया साफ़, बहुत टाइम लगा, कम से कम इसने हमारा 2 लीटर पेट्रोल लिया सफाई के लिए। देखिए स्टेनर इसका बिल्कुल नीट एंड क्लीन हो गया, ओके हो गया। इसकी हम फिटिंग कर लेते हैं। ये माशाल्लाह सारी फिटिंग हो गई है, एक एक चीज़ लगी है, ग्रिप शिप सारे इसके लगे हैं, उसकी जो है फ्यूल की वो भी लगी है माशाल्लाह। और वो पड़ा फिर हम उसका स्विफ्ट का वो भी साफ़ हो गया है, और ये फ्यूल इंजेक्टर माशाल्लाह बिल्कुल ओके हो गए हैं। ये हम गाड़ी में फिट कर लेते हैं। एक एक चीज़ अगर आप सही तरीके से साफ़ करेंगे ना, तो गाड़ी आपको अगले 50-60 हज़ार किलोमीटर तक वापस ट्यूनिंग के लिए नहीं आएगी गाड़ी, फुल ट्यूनिंग के लिए गाड़ी वापस दोबारा नहीं आएगी। ये देखिए आप इनटेक की साइड ये कितना कार्बन से भरी हुई है। आज हम इसका जो है ना पीसी वाल खोलेंगे, क्योंकि इनटेक भरा हुआ है इसका ऑयल से, तो पीसी वाल जो है उसको ठीक करना या चेंज करना ज़रूरी है। ये इसका बूट है, ये हम उतार लेते हैं और दूसरा बूट हम चेंज कर लेते हैं इसका, क्योंकि वो टूटा हुआ क्रैक है। कोयल ठीक है, सिर्फ बूट क्रैक है, बूट चेंज कर लेंगे हम बस। आगे वाला जो है इसका ये हम चेंज कर लेंगे। अगर हम सारे काम कर दें गाड़ी के और ये बूट चेंज ना करें तो ये कोयल ख़राब हो जाएगी। ये बूट चेंज करना ज़रूरी है ताकि एग्जैक्ट सीधा ये देखिए जी इसका पीसीबी वाल ये हमने बाहर निकाल लिया है। पीसीबी जो है इसको आप साफ़ करके लगा सकते हैं, आप पेट्रोल से धो लें, कार्बन क्लीनर से धो लें, साफ़ कर लें और लगा लें। देखिए माशाल्लाह हमने साफ़ कर दिया, फिर ओके हो गया। अब हम इसको फिट कर लेते हैं। इसको आप पेट्रोल से धो लें, इसको आप WD-40 से धो से वाश कर लें, इसको आप कार्बन क्लीनर से वाश कर लें। अगर ये बहुत ज़्यादा लीक हो तो चेंज कर लें। इसके अंदर कार्बन जमा हुआ था, हमने साफ़ किया, ये ओके हो गया। अब हम इसकी फिटिंग कर लेते हैं। जब 1 लाख किलोमीटर गाड़ी वो चल चल जाए तो वाल लाजमी खोलें और उसको साफ़ करें और लगा दें। मैंने हर गाड़ी का मैं ये खोल के साफ़ करता हूँ, मगर वीडियो में कभी नहीं आया, तो इसलिए काफ़ी भाई कमेंट्स करते हैं कि आप ये साफ़ क्यों नहीं करते। और ये देख रहे हैं सीलें इसकी टूट रही हैं, क्रैक हो रही हैं, इतनी गंदी है सीलें इसकी, इतनी ख़राब है। ये हम चेंज करेंगे। अब यहाँ पे हम सीलें चेंज ना करें तभी भी मसला है, गाड़ी एयर लेगी। ये माशाल्लाह पंप लग गया है और माशाल्लाह 50 पे क्या था, 45 पे होल्ड है, बिल्कुल A1 ओके माशाल्लाह। थोड़ा बड़ी लग गई, इनटेक लग गया, फिर जनरेटर इसके फिट हो गए। और EGR लाइन चेक करें आप, बिल्कुल नीट एंड क्लीन हो गई है, बिल्कुल माशाल्लाह ओके हो गई है। ये आ गया जिसका एवर फैन बहुत गंदा हुआ है
और जो बैटरी है इसको हमने बाहर निकाला है, ये चेक किया है तो है बैटरी इसकी कमज़ोर है। मैंने कहा आपने जब भी चेंज करना है बैटरी चेंज करनी है। और ये देखें इसका कैटालिटिक मीटर माशाल्लाह देखें आप, कैटालिटिक जो है इसका बिल्कुल चौक है, बंद है। अब ये साफ़ ना हो तो अभी बात महंगी नहीं है, इसीलिए फुल ट्यूनिंग फुल चेकअप करना ज़रूरी है। आप ये देखिए कि सेंसर 2 कितना कार्बन से भरा हुआ है। अब इसके अंदर जो कार्बन है वो अल्ट्रासोनिक से निकलेगा, सही साफ़ हो जाएगा और अच्छी परफॉर्मेंस देगा। अब ये चीज़ें आपको रखना ज़रूरी है। जैसे फ्यूज जनरेटर मशीन, ये माशाल्लाह हो गया जी अल्ट्रासोनिक सेंसर 2 सेंसर 1 हमने अल्ट्रासोनिक करके लगा दिया था। अक्सर काम में हम फंसे होते हैं, कभी एक आध चीज़ की वीडियो आगे पीछे रह जाती है। अब आप देखिए इसका कैटालिटिक मीटर साफ़ करने के बाद हमने इसको कैट वायर इक्वेटर साफ़ किया है। ये देखिए अभी आप एक एक सुराख खुल गया माशाल्लाह, बिल्कुल साफ़ हो गया ना। अब ये अगले 60-70 हज़ार किलोमीटर तक गंदा नहीं होगा, इसको साफ़ करने की ज़रूरत नहीं होगी। और ये सेंसर है, इसको हम लगा लेते हैं और टाइट कर लेते हैं। 90% चीज़ें साफ़ होके लग जाती हैं। जो बिल्कुल ख़राब हो जाएं, ना चल रही हों, फिर वो चेंज करनी पड़ती हैं, मगर 90% चीज़ें साफ़ हो जाती हैं। ये आ गया जी इसका मेन प्लग, ये हम लगा लेते हैं। बैटरी का फिटिंग कर दी है, बैटरी चेक की है, कम से कम 11-12 सेल इसके कमज़ोर हैं, ख़राब नहीं है। गाड़ी वाले कहते हैं कि हम बैटरी चेंज करेंगे, फ़िलहाल तो ये चल रही है। तो ऐसे ही बैटरी पूरी बाहर निकाली है, सर्विस की है, चेक की है, टेस्ट की है, देखे ना। मगर वीडियो इसकी रह गई है, वीडियो नहीं बनाई। ये जो इसकी फिटिंग है ये इसकी नहीं हुई, यहाँ फिटिंग इसकी कर देंगे। ये जो सेंसर लगा हुआ है, जब आप बैटरी खोलें और जोड़ें तो एक एक चीज़ की सली से चेक कर लें, ग्रिप वगैरह नट वगैरह सारे। वैसे अगर आपने सर्विस की वीडियो देखनी है बैटरी के, मेरे चैनल में चले जाएं, हाइब्रिड कार में चले जाएं तो आप देख सकते हैं, बहुत सारी वीडियोज़ हैं प्लेलिस्ट के अंदर। हाइब्रिड कार के अंदर बहुत सारी वीडियोज़ हैं बैटरी की सर्विसिंग के ऊपर। अब हम गाड़ी कर लेते हैं स्टार्ट, चाबी आ गई माशाल्लाह। अब कर लेते हैं गाड़ी स्टार्ट। हमने गाड़ी स्टार्ट की है मगर गाड़ी रेडी के ऊपर नहीं आई है। अब फिर दोबारा को उसको ऑफ़ करेंगे, फिर करेंगे स्टार्ट, पुश किया हम लोगों ने। अब गाड़ी रेडी के ऊपर आ गई है। अब हम इसका हीटर चला देंगे ताकि गाड़ी जो है वो स्टार्ट रहे। जब आपने लंबे अरसे के लिए गाड़ी स्टार्ट करनी हो ना तो हीटर ऑन कर दें। जब हीटर ऑन करेंगे तो इंजन फ़ौरन स्टार्ट हो जाएगा। इस तरह आप फ्यूल पंप की जो है, जो फ्यूल इंजेक्टर की लीकेज वगैरह ने फिटिंग की है वो आप टेस्ट कर सकते हैं। जैसे मैं आप टेस्ट करूँगा, एक किनर लग गया मुकम्मल, एक एक चीज़ एक सेंसर लग गया माशाल्लाह मुकम्मल हो गई है, और कहीं से भी लीकेज नहीं है, इंजन स्टार्ट है, कहीं से माशाल्लाह लीकेज नहीं है। और ये देखिए है बैटरी की फिटिंग पीछे होगी मुकम्मल, हमने सेंसर भी जगह पे लगा दिया है। काम सारा माशाल्लाह मुकम्मल हो गया है। इस टाइम गाड़ी बिल्कुल ओके है। अब मैं आपको इसकी कंप्यूटर स्कैनिंग चेक करके जो है वो रीडिंग दिखा देता हूँ बैटरी की, कि बैटरी भी सही परफॉर्मेंस दे रही है और कोई फॉल्ट इंजन में भी नहीं है और हाइब्रिड के अंदर भी नहीं है। इस गाड़ी का मेन मसला था फ्यूल पंप के अंदर था, कैट बिल्कुल चौक था, स्पार्क प्लग करने थे, EGR बंद था, इनटेक इसका भरा हुआ था ऑयल से, PCV वाल इसका लीक था, वही PCV वाल साफ़ किया तो वो ठीक हो गया। और हमने इस गाड़ी का ट्रांसमिशन ऑयल भी चेंज किया, वो बहुत गंदा था, हमने वो भी चेंज किया है। इसमें डाला हमने ATF-WS। बस गाड़ी की वीडियो नहीं बनी, कुछ चीज़ें रह जाती हैं वीडियो में, मगर काम सारा चेक करते हैं, एक एक चीज़ की तसल्ली करते हैं, कोई चीज़ हम छोड़ते नहीं हैं। ना हाइब्रिड में कोड है ना इंजन में कोड है, गाड़ी बिल्कुल ओके है माशाल्लाह। और बैटरी भी इस टाइम परफॉर्मेंस की अच्छी दे रही है, मगर बैटरी इसकी कमज़ोर है। गाड़ी वाले कहते हैं जब चलती चलाते हैं फिर पूरी बैटरी ही चेंज करेंगे। तो माशाल्लाह काम मुकम्मल हो गया, गाड़ी बिल्कुल माशाल्लाह A1 होगी इस टेस्ट। गाड़ी को ड्राइव किया है, चेक किया है, गाड़ी में कोई लगेगी नहीं है, गाड़ी बिल्कुल A1 होगी है। वीडियो अच्छी लगी है चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें, नमाज़ 5 टाइम क़याम करें, 2 शिप पढ़ें, दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।